दोस्तों ये हमारी बजिस पेरट की कॉलोनी की स्पेशल वीडियो। हाँ दोस्तों, स्पेशल इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि ये कॉलोनी एकदम हमने अभी नई बनाई है। इससे पहले वाली कॉलोनी हमने पूरी सेल आउट कर दी थी। उसमें सिर्फ हमने मेल बजिस को ही रखा था, बाकी फीमेल हम नहीं लेकर आए थे और ये कॉलोनी तैयार की है। देखिए कितने अच्छे कलरफुल चिक्स इसमें निकले हैं। और दोस्तों ऐसी कॉलोनी हम कई मरतबा बनाकर सेल आउट कर भी चुके हैं। वीडियो कैसी लगी, वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दे। थैंक यू फॉर वॉचिंग।